माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं मिस्टर डेविल और आप देख रहे हैं मिस्टर डेविल ऑन राइट। चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैंने मेरी टीवीएस राइडर पे अभी न्यू एग्जॉस्ट लगाया है। आइए देखते हैं आप। आइए, ये देखिए एक्रापॉवी का न्यू एग्जॉस्ट लगाया है। फुल सिस्टम नहीं है, मैंने यहाँ से कटवा के लगवाया है एग्जॉस्ट, ये रहा। और एक ये है अपनी राइडर एसके बाइक की, ये देखो इसमें अभी तक स्टॉक है। तो कल हुआ क्या, कल मैं ऐसी रील चला रहा था तो मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया कि भैया मुझे स्टॉक और एक्रापॉवी के दोनों का साथ में साउंड सुनना है, तो इस पे एक वीडियो लाओ। तो मैंने कहा चलो एक छोटा सा कंपैरिजन वीडियो बना ही देते हैं। अब सब्सक्राइबर ने कह दिया तो करना तो पड़ेगा। तो इसी बात पे आ जाओ पीछे। तो गाइस सबसे पहले हम सुनते हैं ओरिजिनल स्टॉक की साउंड, जो अभी आपके सामने मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। गाड़ी न्यूट्रल है और अब ये देखिए कोल्ड स्टार्ट है, कोल्ड स्टार्ट है, ये इसका कोल्ड स्टार्ट है। और आप देख लो कोल्ड स्टार्ट में इसका साउंड कुछ ऐसा आता है। इसमें अभी तक कुछ भी हमने कुछ नहीं किया, ये साउंड ऐसा आ रहा है। अब जब हम इसके अंदर अभी रैप करेंगे तो आपको आवाज़ नहीं देगी, ये आवाज़ आप सुनिए। ये देखिए मैं माइक दिया है एक्स्ट्रा, अब सुनिए। तो दोस्तों ये कुछ स्टॉक साउंड की आवाज़ है, तो आप देखिए। अब मैं आपको एक्रापॉवी का साउंड सुनाने जा रहा हूँ। तो अभी स्टार्ट करते हैं एक्रापॉवी को। ये इसका कोल्ड स्टार्ट है दोस्तों, बिल्कुल भी रैप है कुछ नहीं दिया अभी तक, और ये इसका कोल्ड स्टार्ट साउंड है। अब जब इसको रैप करेंगे तो देखते हैं क्या साउंड आता है और कैसा लगता है। अगर साउंड दोनों का अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कैसा साउंड आ रहा है, कि आप मुझे एग्जॉस्ट लगवाना सही रहा या नहीं रहा, ये भी मुझे बताना। चलो अब मैं इसको रैप करता हूँ। चलिए रैप देख लेते हैं। दोस्तों आप दोनों को साथ में रैप करेंगे, दोनों को भी करके दोनों को साथ में रैप करेंगे। दोनों का एक साथ में देखते हैं। ये कुछ दोनों का कंपैरिजन आपको कैसा लग रहा है? अगर आपको कंपैरिजन सही लगा हो तो एक तो कमेंट जरूर करना। और क्या एग्जॉस्ट कटवा के लगवाने का फ़ायदा हुआ मुझे या नहीं हुआ, ये भी मुझे बताना। क्या साउंड अच्छा लग रहा है या नहीं, ये बताना। तो आपकी डिमांड पे मैंने ये वीडियो ला दी है। फाइनली अभी गाड़ी को नॉक करते हैं। तो सब्सक्राइबर की डिमांड पे मैंने ये ब्लॉग तो ला दिया है। अब आप देखिए कि साउंड आपको कैसा लग रहा है, क्या आप इस चीज़ से संतुष्ट हो या नहीं हो, मुझे ये जरूर बताना कमेंट बॉक्स में। चलिए मिलते हैं आपको अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, सेफ राइड, कीप वॉचिंग मिस्टर डेविल ऑन राइड।